राधे राधे, जय श्री कृष्णा। देखिएगा, मैं आप खांसी का सबसे बढ़िया उपाय बताने जा रहा हूँ। 4 लौंगे हैं और 4 इलायची को भून लें इस तरीके से गैस पे। जब ये अच्छी तरीके से भुन जाए, लौंग को भूनना है, इलायची को भून लेना ढंग से। भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा शहद मिला लें और शहद मिलाकर इसे सुबह और शाम खाएं। खांसी आपकी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। 3 दिन कर लीजिए बस। इस तरीके से आपकी भुन जाएंगी, ये काली पड़ जाएंगी। भुनने के बाद 2 लौंग, 2 इलायची शहद में मिलाकर खा लें।